पानी का स्वाद तब लिया जाता है जब आप प्यासे होते हैं। ठीक उसी तरह एक सच्चे इंसान के प्रेम और महत्व आपको तब पता चलता है जब हम अकेले होते हैं। दर्द हमेशा अपने ही देते हैं, वरना गैरों को क्या पता कि आपको तकलीफ किस बात से होती है। जिंदगी जीना कोई गुलाब से सीखे जो खुद टूट कर दो दिलों को जोड़ता है। अब मुझे तकलीफ नहीं होती, चाहे जितनी ऊंचाई से गिराया जाए, क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया है जिन पर मुझे बहुत यकीन था। कोई कहता है दुनिया प्यार से चलती है, कोई कहता है दुनिया दोस्ती से चलती है। जब मैंने आजमाया तो पता चला दुनिया तो मतलब से चलती है।